ஆண்டவரே, நம்ம எல்லாரும் ஆண்டவரை வாய் திறந்து ஆண்டவரே இந்த இடம் முழுவதும் நம்முடைய பிரசன்னத்தினால் நிரம்பணும் ஆண்டவரே. ஹாலேலூயா. ஆண்டவரே, தூரத்திலிருந்து அருமையான ஒரு ஊழியக்காரரை நீர் கொண்டு வந்திருக்கிறீர். தூரத்திலிருந்து வருகிற நற்செய்தி விழாய்த்த ஆத்துமாக்களை குளிர பண்ணுமா? எத்தனையோ பேர் சோர்ந்து வந்திருக்கலாம், குடும்பத்தில் பல பிரச்சனையோடு வந்திருக்கலாம். இன்றைக்கு அந்த ஆத்துமாக்களை எல்லாம் நீர் திருப்தி ஆக்கப் போகிறீரையா? ஏசையா, உம்முடைய வார்த்தை மாத்திரமே ஆண்டவரே தேவ பிள்ளைகளை திருப்தி ஆக்க முடியும், மனிதனை திருப்தி ஆக்க முடியும், ஆண்டவரே தேவ பிள்ளைகளை திருப்தி ஆக்க முடியும். ஆகையால் இந்த நாளில் நாங்கள் உண்மையே நோக்கி பார்க்கிறையா? ஹாலேலூயா, ஹாலேலூயா, ஹாலேலூயா. ஆவியானவர் இந்த இடத்துல அசைவாடும்படியா, தெய்வ ஊழியக்காரரை வல்லமையாக எடுத்து நடத்தும்படியாய், ஆண்டவரை ஆராதனைக்காக வந்திருக்கிற ஊழியக்காரர்களையும் அபிஷேகத்தினால் நிரப்பும்படியாய். நன்றி, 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 நன்றி ஆண்டவரே. திக்காசாடி சட்டாலபா, ஒரு வல்லமை கடந்து வருவதாக, ஒரு மகிமை தளத்தை நிரப்புவதாக. அருமையான ஆண்டவரே, ஐயா பாஸ்டர் ஐயாவை இன்றைக்கு நீர் வல்லமையாக எடுத்து பயன்படுத்தும்படியாய் நாங்கள் ஜெபிக்கிறையா. ஐயா ஏசையா, உம்முடைய வார்த்தையில் வல்லமை உண்டு, ஜீவன் உண்டு. ஆவியும் ஆண்டவரே அல்லாடி சற்றாலபா, ஆவியாயும் ஜீவனுமாய் இருக்கிறபடினால் ஐயா, ஒவ்வொரு இருதயத்திலும் உம்முடைய வார்த்தைகள் வல்லமையாய் கடந்து வரும்படியாய் நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் ஐயா. அக்கல்லாடி சற்றாலபா, உம்முடைய ஐயா சற்றாலபா, ஊழியக்காரர்களை ஆண்டவரே ஆராதிக்கிறவர்களை ஆண்டவரே அக்னி ஜுவாலையாய் இன்றைக்கு நீர் மாற்றுவீராக. இன்றைக்கு ஒரு வித்தியாசத்தை எல்லாரும் காணும்படியா, வானத்திலும் பூமியிலும் சகல அதிகாரமுடைய நசராகிய இயேசுவின் நாமத்தினால் உம்மை நோக்கி நாங்கள் பணிவோடு வேண்டுகொள்கிறோம் ஐயா. லக்காசட்டலபா, எல்லா கட்டுகளையும் உடைக்கிறோம், விரோதமா இருக்கிற கிரிகளை அழிக்கிறோம், ஒரு மனதுக்கு விரோதமா இருக்கிற எல்லா அந்தகார சக்திகளையும் வானத்திலும் பூமியிலும் சகல அதிகாரமுடைய இயேசுவின் நாமத்தினாலே கட்டுகிறோம் ஐயா. பிரயாசப்படுகிற பிள்ளைகள், இதற்காக அன்பரே கஷ்டப்படுகிற பிள்ளைகள், அன்பரே அதற்குரிய பலனை நீர் ஆயிரம் மடங்கு கொடுக்கிறவர் ஐயா. நீர் ஆசீர்வதிப்பீராக, இயேசுவின் மூலம் ஜெபிக்கிறோம் நல்ல பிதாவே, ஆமென். இந்த நாளிலே பாஸ்டர்ஸுடைய விசேஷித்த இந்த கூடுகை, நேற்று குடும்ப ஆசீர்வாத கூட்டம் மிக சிறப்பாக நடைபெற்றது. கர்த்தர் பலத்த கிரியைகளை செய்தார். இந்த நாளிலே தேவன் நம்மத்திலே பிரசன்னராகி நல்ல ஒரு ஆலோசனைகளை பாஸ்டர் எட்வின் ராஜ்குமார் மூலமாக கொடுக்க திட்டமிட்டிருக்கிறார். இன்னும் அநேக பாஸ்டர்கள் வர வேண்டும். நம் முதலாவது வந்தவர்கள் முழுமையான ஆசீர்வாதத்தை பெறப்போகிறோம். இப்பொழுது நம் மத்தியிலே பாஸ்டர் அந்தோனி ராஜ் வந்திருக்கிறாங்க, நியூ சாங் மினிஸ்ட்ரீஸுடைய ஸ்தாபகர். அவரை கரங்களை தட்டி நாம் வரவேற்போம். அவருடைய துதி ஆராதனை பகுதியை இப்பொழுது நாம் இணைந்து தேவனை நாம் துதிக்கப் போகிறோம்.
give you all glory to you, God. Papa, we love you, Jesus. We praise you, Father. We praise you, Jesus. We give you glory.
church. Raise your voice. अपने आवाजों को उठाएं, स्तुति करें यीशु की. आवाजों को उठाकर प्रभु की स्तुति करें, स्तुति करें, स्तुति करें. अपने आवाज उठाएं, उसकी स्तुति करें. वो महान परमेश्वर है, राजाओं का राजा है. तारीफ करते हैं यीशु, आपके नाम को ऊंचा उठाते हैं प्रभु. वो महान है, वो महिमा के योग्य, स्तुति के योग्य है, प्रशंसा के योग्य. धन्यवाद ईश्वर, धन्यवाद ईश्वर, धन्यवाद ईश्वर. क्यों ना हम अपने जगह पे खड़े हो जाएं सभी, और अपने दोनों हाथों को ऊंचा करें, अपने हाथ को आसमान की ओर ऊंचा उठाएं. सभी खड़े हो जाएंगे, जीसस, सभी खड़े हो जाएंगे प्रभु के उपस्थिति में. होली होली जीसस, यू आर होली लॉर्ड, यू आर होली ओ गॉड, वर्शिप जीसस. सभी खड़े हो जाएंगे प्रभु की उपस्थिति में. Abba, we love you, Jesus. We praise you, Father. Yes. दोनों हाथों को ऊंचा उठाएं, ऊपर करेंगे अपने हाथों को, दोनों हाथों को ऊपर करेंगे और प्रभु की स्तुति करेंगे. यस जीसस, hallelujah.
God Almighty reign.
नजर जाए वहां तेरी स्तुति हो, जहां मेरी नजर जाए वहां तेरी स्तुति हो। सारी दुनिया का रखवाला तू, सारी दुनिया का रखवाला तू है प्रभु, तू ही तू। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। Yes, Abba, we love you, Jesus. Thank you, God, we worship you. We praise का।
सहारा तू मेरे जीवन का सहारा तू है प्रभु तू ही तू तेरी स्तुति मैं करूं आराधना करूं दिल से सांसों में तेरा नाम रहे मेरी सांसों में तेरा नाम रहे ए प्रभु तू ही तू तेरी स्तुति मैं करूं आराधना करूं आरा
यीशु धन्यवाद करते हैं प्रभु, स्तुति करते हैं, तारीफ करते हैं यीशु प्रभु। विश्वास करते हैं आपकी उपस्थिति यहां है परमेश्वर, हम विश्वास करते हैं आप यहां हैं परमेश्वर राजा। इसके सारा महिमा आदर सम्मान यीशु हम आपको देते हैं पिता, यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। एक अच्छी ताली यीशु मसीह के लिए हो जाए। हालेलुया, जोर से बोलेंगे हालेलुया, और जोर से बोलेंगे हालेलुया। कितने लोग विश्वास करते हैं कि यीशु यहाँ पर है, आमीन। और बाइबल कहती है जब भी हम उसकी आराधना करते हैं, जब भी हम उसकी स्तुति करते हैं, उसकी तारीफ करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं, तो यीशु वहाँ होता है। हालेलुया, और यीशु आज यहाँ है, आमीन। आप विश्वास करें या ना करें, लेकिन यीशु यहाँ है। पता है कि जब भी उसके लोग दिल की गहराई से यीशु को पुकारते हैं, तो यीशु स्वर्ग में रुकता नहीं है, चला आता है। हालेलुया, और कितने लोग आज यीशु से मुलाकात करना चाहते हैं? क्या करेंगे मुलाकात करके? आप कुछ बोलना चाहते हैं यीशु से? कुछ बात करना चाहेंगे यीशु से? हालेलुया, जब भी आप किसी से मुलाकात करने जाते हैं, तो उसके पीछे एक पर्पस होता है, एक मकसद होता है। आज आपका क्या पर्पस है, मकसद क्या है आज यीशु से मिलने का, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। आमीन हालेलुया। क्या हम खड़े हो सकते हैं प्रभु की उपस्थिति में? मिलकर स्तुति करेंगे, उसके नाम को ऊंचा उठाएंगे। हालेलुया, एक बार जोरदार ताली हो जाए यीशु मसीह के लिए। एडविन, एडविन हमारे बीच में है, एक रिदम प्ले करेंगे, मार्क और दोनों एक रिदम प्ले करेंगे। मैं चाहता हूं उसके मुताबिक आप यीशु के लिए ताली बजाएं। अभिन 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 अभिन, एक मिनट एक मिनट, यस। One, two, three, four. आपके हाथों को कुछ नहीं होगा, बजाओ जोर से बजाओ हालेलुया। अगर ये हाथ उस यीशु की महिमा के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, तो ये हाथ चंगे भले रहेंगे। आमीन। फिर एक बार, वन टू थ्री फोर। हालेलुया, जोर से बोलेंगे हालेलुया, और जोर से, और जोर से। कितने लोग विश्वास करते हैं कि ऊंची आवाज करने से कुछ होता है? ऐसा लिखा है बाइबल में? लिखा है, आमीन। जब आप ऊंची आवाज में कुछ करते हैं, आप चिल्लाते हैं, स्तुति करते हैं, आराधना करते हैं, तो कुछ होता है। तो कितने लोग चाहते हैं कि आज यहां कुछ हो जाए? तो जोर से फिर एक बार हालेलुया बोलेंगे। ओके, सभी खड़े हो जाएंगे। मुझे नहीं मालूम कि स्वर्ग में कुर्सी है या नहीं है, लेकिन इतना गारंटी है कि वहां आराधना जरूर होगी। हालेलुया। और आइए मिलकर स्तुति करेंगे, उसके नाम को ऊंचा उठाएंगे। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, उस गीत को गाएंगे। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है,
नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाए। ला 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 ला, जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई। जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम। जिस नाम में है बंदगी, यीशु है वो नाम। यीशु तेरा से है छुड़ाता वो नाम है, जो अंधों को रोशनी भी है देता। बीमारी से, गरीबी से, श्राप से है छुड़ाता वो नाम है, जो अंधों को रोशनी भी है देता। जिस नाम शैतान डरे उस नाम की जय जय करे। जिस नाम से ये जमाना झुके उस नाम को सलाम करे। ला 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 ला। जिस नाम से शैतान डरे उस नाम की जय जय करे। जिस नाम से ये जमाना झुके उस नाम को सलाम करें। जिस नाम में है जिंदगी, जिस नाम में है बंदगी, यीशु है वो नाम। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। हराया है, हारा हुआ शैतान मेरे जूतों के नीचे है।
यीशु मसीह की। कितने लोग विश्वास करते हैं जिसको यीशु मिल जाता है उसकी जिंदगी बदल जाती है? अगर आप विश्वास करते हैं जोर से आमीन बोलिए। अगर आप ये विश्वास करते हैं उसकी जिंदगी बदल जाती है तो इसका मतलब पहले जैसा वो नहीं रहता। आमीन। लाजर मर गया था, चार दिन के बाद, चार दिन तक जिस दशा में था, लेकिन चौथे दिन लाजर बदल गया। हालेलुया। लाजर मरा हुआ व्यक्ति जिंदा हो गया। सोचिए अगर वो जिंदा हुआ उसके बाद क्या वो ऐसी खड़ा रहकर आराधना कर रहा होगा यीशु की? क्या कर रहा होगा? पूरे गांव में प्रचार कर रहा होगा, खुशी के साथ कूदते हुए नाचते हुए उस यीशु की महिमा कर रहा होगा। मैं आपको बताऊं, आप मरे भी नहीं, आप जिंदा हैं। हालेलुया। और जिंदा रहते हुए ही यीशु ने आपके जीवन में बड़े बड़े चमत्कार किए हैं। आमीन। सो आपको और हमें कितनी उस यीशु की तारीफ करनी चाहिए। आपको लगता है ऐसे खड़े रहकर यीशु को कुछ ऐसा कर सकते हैं? आपको लगता है कुछ करके ऐसा कर सकते हैं? हालेलुया। मेरी हिंदी ठीक से है? तो हम कुछ करेंगे। ये जो शरीर है प्रभु का मंदिर है, विश्वास करते हैं आप? पहला कुरिन्थियों 3:16 में लेके, जो शरीर है प्रभु का मंदिर, अगर ये मंदिर ऐसे ही खड़ा रहेगा क्या होगा? तो इस मंदिर में खुश होना बहुत जरूरी है। हालेलुया। आप विश्वास करते हैं जो हाथ पैर दिए ये सब यीशु के हैं? जोर से बोलिए ना, जोर से बोलिए ना। जिस क्षण आप अपने आप को यीशु को दे देते हैं, सर से लेकर पैर तक आप यीशु के हो जाते हैं, और यीशु जो चाहता है वो कर सकता है या नहीं कर सकता है? आप बोलेंगे यीशु ये दोनों हाथ आपके हैं, बोलो ना, ये दोनों पैर आपके हैं, हाथ पैर नहीं प्रभु, बोलो ना अच्छे से, हाथ पैर नहीं प्रभु, ये पूरा शरीर आपका है कि नहीं? तो कुछ करेंगे हम, जब हम स्तुति करते हैं तो कुछ करेंगे। आमीन। पीछे एक ब्रदर है वो अकेले नाच रहे थे, क्या उसी को उद्धार मिला है कि सबका उद्धार हुआ है?